तुमने ऐसा पहले कभी नहीं देखा होगा। एक मोटे आदमी ने बिल्ली को पेड़ पर रस्सी से लटकाकर हंसते हुए खींच रहा था। बिल्ली दर्द से चिल्ला रही थी, लेकिन मोटा आदमी हंस रहा था। बिल्ली दर्द से रो रही थी। बिल्ली को बचाने एक बंदर आता है और उसका रस्सी खोलता है। बंदर बिल्ली को मलहम पट्टी करके उसके लिए खाना लाने चला जाता है। बिल्ली और बंदर केला खाते हैं और जंगल की ओर चले जाते हैं। बंदर और बिल्ली बहुत अच्छे से जंगल में घूम रहे होते हैं। तभी मोटा आदमी हंसता हुआ आता है और बिल्ली को पकड़कर उसे जमीन पर पटकने जा रहा था। तभी बंदर को गुस्सा आ जाता है। बंदर मोटे आदमी को पटक देता है और मोटे आदमी का गला दबने लगता है, लेकिन मोटा आदमी बंदर को पकड़ लेता है और उसे मरने लगता है। तभी बिल्ली एक बड़े बंदर को बुला लेती है और फिर बड़ा बंदर आदमी को बहुत मारता है। इस प्रकार बिल्ली और बंदर जीत होता है। इसके लिए लाइक और सब्सक्राइब तो कर दीजिए।